7वें, 8वें और 9वें महीने में डॉक्टर आपको एक FWB का अल्ट्रासाउंड लिख कर देती हैं और आप इसे देखकर परेशान हो जाते हैं कि आखिर ये कौन सा अल्ट्रासाउंड है और डॉक्टर क्यों करवाना चाह रही हैं। आइए FWB अल्ट्रासाउंड के बारे में डिटेल से जानते हैं। FWB का मतलब है फीटल वेलबींग, यानी वो अल्ट्रासाउंड जिसमें हम बच्चे की खैरियत जानते हैं, बच्चे की ग्रोथ को चेक करते हैं, इसकी प्रेजेंटेशन, मूवमेंट और हार्ट बीट देखते हैं, इसका वज़न नापते हैं, बच्चे का प्लासेंटा और इसके अतराफ मौजूद पानी की मिकदार को दोबारा चेक किया जाता है। समटाइम्स ये रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल होती है और समटाइम्स कोई भी एक चीज़ नॉर्मल से हटकर हो सकती है। मिसाल के तौर पर कभी बच्चा 30 या 32 वीक्स पर ब्रीच हो जाता है। ऐसी सूरत में आपकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती और कभी बच्चे के इतराफ मौजूद पानी बहुत कम यानी AFI 8 सेंटीमीटर से कम या कभी ज़्यादा यानी AFI 18 सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाता है। इसीलिए ये अल्ट्रासाउंड बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। प्लासेंटा समटाइम्स अपर सेगमेंट तक माइग्रेट नहीं कर पाता। कभी बच्चे की ग्रोथ जितनी हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं इससे कम या इससे ज़्यादा भी होती है। कम होने की सबसे कॉमन वजह बेबी का IUGR होना होता है, जिसमें बच्चे को प्लासेंटा के ज़रिए जो ब्लड सप्लाई मिल रही होती है इसमें कोई रुकावट या कमी होती है। और बच्चे के ज़्यादा ग्रोथ की सबसे कॉमन वजह माँ को होने वाली शुगर है। ये भी देखा गया है कि शुरू के 6 माह तक अक्सर माँ की शुगर नॉर्मल आ रही होती है, मगर लास्ट 3 मंथ में अचानक माएँ अपना डायबिटीज़ यानी जेस्टेशनल डायबिटीज़ या शुगर डेवलप कर लेती हैं और बच्चे का वज़न नॉर्मल एक्सपेक्टेड रेंज से ज़्यादा हो जाता है। हर फैक्टर का नॉर्मल रेंज से ज़्यादा होना या कम होना दोनों तशवीश का सबब बनता है। इसलिए लास्ट 3 मंथ में अपना फीटल वेलबींग का अल्ट्रासाउंड ज़रूर करवाइए और अपनी और अपने बेबी की खैरियत को ज़रूर चेक कीजिए। इस बेबी को देखें, इसकी हार्ट बीट 146 बीट्स पर मिनट है, इसका प्लासेंटा एंटीरियर अपर सेगमेंट है और बेबी सेफेलिक पोजीशन में है। बेबी मूवमेंट बहुत अच्छी बल्कि थोड़ी सी ज़्यादा है और इसका BPD की पैमाई जो कि हमने हेड के लेवल पे की और ये इसके FL की पैमाई जो कि हम इसकी थाई बोन को नाप कर रहे हैं और ये इसका AC है जो कि बच्चे के एब्डोमेन के लेवल पर नापा जाता है। इस बच्चे का वज़न तकरीबन 1700 ग्राम यानी 1.7 kg है और बच्चे के तरफ मौजूद पानी की मिकदार आप नोट कर रहे होंगे कि थोड़ी ज़रूरत से ज़्यादा है। जी हाँ, इस बच्चे का AFI 19.8 सेंटीमीटर है जो कि थोड़ा ज़्यादा है और इस पेशेंट ने 7 मंथ में शुगर यानी जेस्टेशनल डायबिटीज़ डेवलप कर ली थी। उम्मीद है ये फीटल वेलबींग का अल्ट्रासाउंड आपको समझ आया होगा। ऐसी ही मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ देखने के लिए कीप वॉचिंग एंड सब्सक्राइब अल्ट्रासाउंड डॉक्टर समरा के साथ।